कभी तेरा देना दिलाना याद आता है, तेरा देना दिलाना याद आता है। अरे भाई मैं साइड में हूँ, आप चलते रहे, मैं आपके किसी बीच में नहीं हूँ। आगे बढ़ो आगे बढ़ो आगे बढ़ो सर, आप तो साइड हो जाओ, आगे मत चलते रहो, आगे बढ़ो आगे बढ़ो भैया तल्ले तो दो, आगे हट तो जाओ यार, ऐसे साइड में दो पत्रकार भाई कहा था मैं, अरे यार सीधा वैसे भी मोनी सीधा आदमी है, यहाँ उल्टा चला थोड़ा भैया, कैमरा पीछे लो ना आपका, आगे आगे चल आगे सब मोबाइल का जानना चाहिए, आपका मोबाइल का जेब में डाले, मोबाइल बंद रखो, मोबाइल बंद रखो, फोटो निकालना मना है, नियाज डालते रहो, चलते रहो, आराम से हटाओ यार, इधर जाएंगे मंत्री जी, आराम से मेरे साथ आगे आ जाओ भाई, आगे आ जाओ, आगे पीछे सीटियाँ आप ले लो, फोटो ले लो, थोड़ा सा बना थोड़ी थोड़ा पीछे शॉट बना लो, थोड़ा सबसे पहले प्रदेशवासियों को, देशवासियों को उर्स की मैं मुबारकबाद देता हूँ।
मैं पुलिस ऑफिसर हूँ, इसलिए सुरक्षा की बात करूँगा। सुरक्षा के बहुत ही माकूल इंतजामात हैं। जो भी जायरीन यहाँ आ रहे हैं उनके लिए सभी तरह के सुरक्षा बंदोबस्त किए गए हैं। किसी भी प्रकार की कोई अप्रिय घटना हम लोग घटित नहीं होने देंगे। और आने वाले सभी जायरीन बंधुओं से और यहाँ के अजमेर के नागरिक बंधुओं से निवेदन है कि जब इतनी बड़ी श्रद्धालु यहाँ पे आते हैं तो छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, उनको इग्नोर करें और सबका ध्यान रखें और सभी जो है अमन और चैन के साथ में इस उत्सव का मजा लें। सर, आज चादर पेश की गई, किस तरह की दुआएं मांगी गई हैं? ख्वाजा साहब का आज 808वां उर्स है, उसमें प्रशासन की तरफ से चादर चढ़ाई है, मन्नत मांगी है कि अच्छी से शुरुआत रहे और शांति से संपन्न हो, और दुआ मांगी है कि सभी को है ना अमन चैन से है ना रहें और खुशहाली रहें। देखिए, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की तरफ से हमारे देश में सौहार्द, हमारे देश में भाईचारा और हर हिंदुस्तानी सौहार्द और भाईचारे और तरक्की से सराबोर हो, इस संकल्प और संदेश और इस प्रार्थना को लेकर के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब की दरगाह पर हमने हाज़िरी दी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की चादर हमने पेश की। हिंदुस्तान जो है वो हिंदुस्तान का जो कि जी पंथ निरपेक्षता और लोकतंत्र है, इस देश की पंथ निरपेक्षता और लोकतंत्र की आत्मा है एकता और सौहार्द, और इस आत्मा को किसी भी तरह से किसी भी रूप में नुकसान नहीं पहुंचने देना चाहिए। और इसलिए आज प्रार्थना ख्वाजा साहब के दरबार में हम लोगों ने सबने की है कि ये देश हमारा खुशहाल तो रहे ही, बल्कि उसके साथ ही साथ हमारे जो इस देश के लोकतंत्र और सेकुलरिज्म की जो आत्मा है, मूल आत्मा, वो सौहार्द और एकता है, उसको किसी तरह का कोई भी नुकसान, कोई भी शक्ति और ताकत ना पहुंचा पाए। और इसलिए हम सब एकजुट होकर के मुल्क के तामीर में, मुल्क की तरक्की में अपनी हिस्सेदारी, भागीदारी कर सकें, नंबर 1, और साथ ही साथ हमारा हर तबका एकजुट होकर के एक आवाज़ के साथ एक लब्बैक करके हिंदुस्तान और हिंदुस्तान की तरक्की के लिए काम कर सके। प्रधानमंत्री जी ने जो संदेश दिया है वो अभी आगे आपको हम बताएंगे कि क्या उन्होंने संदेश दिया। मैं 2004 में पहली बार आया था और मेयो कॉलेज के साथ हमारा एक्टरों का क्रिकेट मैच था। मैं, टॉम ऑल्टर, नसीरुद्दीन शाह, हम लोग सब मेयो कॉलेज में ही रुके थे और तब हम बकरा ईद के दिन आए थे। और पता नहीं इत्तेफाकन उसके बाद ऐसा हुआ कि साकी साहब हमारे इतने पुराने मतलब जितनी खिदमत करते हैं ये बॉलीवुड की, और यकायक एक बुलावा आया और मैं यहाँ हाजिर हूँ और लफ्ज़ कम पड़ रहे हैं। और आज जो 2004 में कुछ चीज़ें जो मैंने अधूरी छोड़ के गई हैं उसको मुकम्मल करने के लिए आया हूँ और बहुत बहुत मतलब खुशी के लिए लफ्ज़ नहीं है, मतलब इतनी खुशी हो रही है। अभी हाल ही में मणिकर्णिका आई थी, अभी स्वराज्य रक्षक संभाजी Z5 पर जो है वो शो है, अभी इनसाइड एज सीज़न 2 अमेज़ॉन प्राइम पर है। और अभी उससे पहले ऑफ कोर्स बेजा फ्राई 2, लक्ष्य, LOC कारगिल, मतलब बहुत सारे, और अभी विक्रम बेताल, और अभी इश्क में मर जावा कलर्स पे, और अब बस अब आ रही है दुर्गावती अरशद वारसी और भूमि पेडनेकर और माही गिल के साथ। आपका नाम? अमित बहल। जी सर, आपकी कार्रवाई करी किस पे? आज हमें चाइल्ड लाइन और हमारे सोर्स से सूचना मिली कि चुंगी चौकी मदार पर 2 जगह पर नाबालिग बच्चों से बाल श्रम करवाया जा रहा है, जिस पर मैं और मेरी टीम तथा साथ में कुशाल सिंह जी और वनिता पवार चाइल्ड लाइन से गए और हमने वहाँ से जैन टी स्टॉल और जैन नाश्ता कॉर्नर से 3 बाल श्रमिक बच्चों का रेस्क्यू किया है। इन बच्चों से गैस जलाना, समोसे बनवाना, बर्तन धुलवाना, गैस लगवाना, चाय सप्लाई करना, काफ़ी भारी भरकम कार्य करवाया जाता था। महीने के 5 से 6 हज़ार रुपये का लालच दे करके और कम उम्र के बच्चों को बाल श्रम पर रखा हुआ था। हमने इन बच्चों को रेस्क्यू किया है और इनके दोनों दुकानों के मालिक नीलेश कुमार जैन
और राजीव कुमार जैन के खिलाफ बाल श्रम अधिनियम और जे एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करवाया जा रहा है। करीब कितने बच्चे हैं? ये बच्चे 3 हैं जिनकी उम्र 15 से 16 वर्ष है। मैं अशोक कुमार बिश्नोई, इंचार्ज मानव तस्करी यूनिट अजमेर। सेलिब्रेशन खुशियों का। Ladies, gents and children, get ready for fun, food and full-on masti with shopping at Rajasthan Mega Shopping Carnival 2020 at Azad Park from 29th Feb to 9th March. Wide range of national and international products, clothes, ornaments, cosmetics, FMCGs, decorative items, foot mats, carpets, exclusive furniture, electronic items, health and fitness products and much more. Celebration खुशियों का। जी जिला कलेक्टर महोदय अजमेर के लैंडलाइन नंबर पर एक कॉल आया था जिसने ये कहा कि मैं दरगाह इलाके में यदि ब्लास्ट कर दूं तो आप मेरा साथ दोगे क्या, और मैं दरगाह इलाके में ब्लास्ट करूंगा। इसके ऊपर श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय कुमार राष्ट्रदीप जी के निर्देशन में सीआई साहब जीवनानी जी के और स्पेशल डीएसटी टीम के द्वारा इसका एनालिसिस किया गया कि कॉल का एनालिसिस किया गया कि किसके द्वारा ये कॉल किया गया। तो उसमें नाम सामने आया कि संदीप सिंह सन ऑफ राजेंद्र सिंह है जो अराई का रहने वाला है, इसके द्वारा ये कॉल किया गया था। स्पेशल टीम द्वारा कार्रवाई करते हुए इसको जयपुर जोटवाड़ा से गिरफ्तार किया गया और जिसके संबंध में अनुसंधान चल रहा है। इसका ये कहना था कि मेरा अराई में एक फार्म हाउस है, उसके अंदर लाइट का कनेक्शन बहुत दिनों से कटा हुआ था। मैं पैसे जमा करा रहा था, फिर भी जेईएन साहब ने मेरे बिजली का कनेक्शन काट दिया था और बार बार मैं मिन्नत कर रहा था कि मेरे बिजली का कनेक्शन जोड़ा जाए, फिर भी नहीं जोड़ा जा रहा था। कुल मिला के ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इसके मन में कुछ इस तरह की भ्रांति थी कि मैं इस तरह की यदि कोई बात करता हूं तो ज़रूर विभाग दहशत में आ जाएगा और मेरा काम करेगा। पहले भी कोई अपराध के कुछ है मुकदमा? अभी उस पर अनुसंधान चल रहा है और हम इसका रिकॉर्ड देख रहे हैं कि क्या इसके मुकदमे संबंधित थाने से इसके लेंगे।